forget to like, share and subscribe. Hello students, today we are going to discuss linear inequations or linear inequities. Two real numbers or two algebraic expressions related by the symbol less than, greater than, less than equal to or greater than equal to form an inequality. For example, AX plus B is less than C or AX plus B greater than C, AX plus B less than equal to C, AX plus B greater than equal to C. Rules for solving an inequality. Normally वो सारे रूल हम यूज करते हैं जो इक्वेशन में यूज करते हैं, वही सारे रूल हम इन इक्वेशन में भी यूज करेंगे, लेकिन कुछ जगह थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा ध्यान से उनको देखना है आपको. Equal numbers may be added to both sides of an inequality without affecting the sign of inequity. For example, 2 is less than 3. If we add same number on both the sides, for example, 8, 3. Isme 3 plus karo kitna aayega 5. Isme bhi 3 plus karo kitna aayega 6. So what is the relation? Again less than. Means inequality remain same. Same for subtracted. When we subtract same number on both the side, result is same. For example, 5 is less than 7. Now subtract 1 from both the side. 5 minus 1, 4. 7 minus 1, 6. Means we can add or subtract any number on both the sides. Both sides of an inequality can be multiplied or divided by the same positive number. For example, 4 is less than 6. If we multiply 2 on both sides, what happened? 2 into 4, 8 is less than 12. 4 is less than 6. Dividing both sides by 2, 4 upon 2, 2. 6 upon 2, 3. So what is the relation again? Less than. But when both sides are multiplied or divided by negative numbers, then the sign of inequality is reversed. For example, 4 is less than 8. Dividing both sides by minus 2. So 4 upon minus 2, minus 2. 8 upon minus 2, minus 4. अगर हम सेम साइन रखेंगे तो इस माइनस टू लेस देन माइनस फोर नो, यानी क्या हो जाएगा, इनिक्विटी रिवर्स हो गई. लेस देन का साइन है तो क्या आ गया, ग्रेटर देन का साइन आ गया. तो प्लीज टेक केयर वेन एवर यू डिवाइड एनी इनिक्विटी बाय नेगेटिव नंबर. अब नाउ मल्टीप्लाई, 2 इज लेस देन 3, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय माइनस 3. 2 इंटू माइनस 3 माइनस 6, 3 इंटू माइनस 3 माइनस 9. अगेन व्हाट इज रिलेशन बिटवीन दिस टू, माइनस 6 इज ग्रेटर देन माइनस 9, यानी हमने साइन चेंज कर दिया है. सिमिलरली क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इज नॉट पॉसिबल इन इनिक्विटीज. डोंट डू क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. Let's do some problems. Question number 1. Solve 5x minus 3 less than 3x plus 1 when x is an integer, x is a natural number and x is a real number. So first simplify this inequation. Since 5x minus 3 less than 3x plus 1, we can transpose any number from LHS to RHS or RHS to LHS. Same as in equation. Now we have to find value of x. So send 3x dead side
एंड माइनस थ्री डेड साइड, 5x माइनस 3x, 2x इज लेस देन 4. डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 2, 2 इज पॉजिटिव नंबर, सो वी कैन डिवाइड बोथ साइड बाय एनी पॉजिटिव नंबर, देन साइन ऑफ इक्वेशन रिमेन्स सेम, बट इफ नेगेटिव नंबर देन चेंज. सो डिवाइडेड बाय 2, 2x अपॉन 2 x एंड 4 अपॉन 2 2, सो वी गेट x इज लेस देन 2. And now find value of x in three different situation. First part, x is an integer, so write all integers which are less than 2. How many integers are less than 2? So many integers. So x belong to set of integers which are less than 2. So x ka answer kya kya honge? Dot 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 dot. माइनस टू, माइनस वन, जीरो वन. सो दीज इंटीजर्स आर लेस देन टू. सेकेंड पार्ट, एक्स इज एन नेचुरल नंबर, ओनली वन लेस देन टू. एक्स इज नेचुरल नंबर एंड लेस देन टू. वी नो नेचुरल नंबर्स मीन्स काउंटिंग नंबर, मीन्स वन टू थ्री फोर डैश डैश. सो विच नेचुरल नंबर इज लेस देन टू? ओनली वन. सो आंसर ऑफ एक्स इज वन. ओनली एक नंबर सिंपल वैसे ही लिख सकते हैं. वी कैन ऑल्सो राइट इन दिस वे, एक्स बिलोंग टू सेट फॉर्म में भी लिख सकते हैं और सिंपल ऐसे भी लिख सकते हैं. सेम थिंग इसको भी आप ऐसा लिख सकते हैं, एक्स इक्वल टू डॉट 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 माइनस टू, माइनस वन, जीरो वन. बेटर चॉइस इज दिस, सेट फॉर्म ज़्यादा बेटर रहता हमेशा. थर्ड, एक्स इज अ रियल नंबर. रियल नंबर मीन्स कंप्लीट नंबर लाइन, माइनस इन्फिनिटी, प्लस इन्फिनिटी, और एक्स इज लेस देन टू. यूज होलो ब्रैकेट बिकॉज एक्स इज लेस देन टू, नॉट इक्वल टू. टू को नहीं लेना है, टू से लेस देन सारे नंबर लेना है. मतलब सारे नंबर क्या होंगे, इसको सेटिस्फाई करेंगे. तो आंसर क्या होगा आपका, x belong to minus infinity to 2 with 2 small bracket, or with minus infinity or plus infinity always use small bracket. और यदि इसको number line पे भी denote करना हो, मान लो अगर पूछे find right graphical solution, अब इसमें only single variable है तो graph नहीं लेंगे, हम only number line लेंगे x axis, and solution ये वाला होगा. इसको आप dark भी कर सकते हो, shaded भी कर सकते हो, which you. बाकी बहुत सारे बुक्स में डार्क कर रखा था, बेटर चॉइस करेंगे आप डार्क करेंगे, बट इन कंपटीशन आप रफ वर्क कर रहे हो तो आप डायरेक्ट ऐसे जल्दी से कर सकते हैं. डार्क करने में टाइम वेस्ट होगा आपका. नेक्स्ट प्रॉब्लम, सोल्व द फॉलोइंग इनइक्विटी एंड शो द ग्राफ ऑफ द सॉल्यूशन. दिस इज इनइक्विटी सिंप्लीफाई. अब इसमें हम क्रॉस मल्टीप्लाई तो नहीं कर सकते हैं, यानी सारी टर्म्स को हमेशा आप क्या करेंगे, LHS में लेके LCM ले लेंगे. x अपॉन 2 माइनस 5x माइनस 2 अपॉन 3 प्लस, ये हो जाएगा तो प्लस हो जाएगा, 7x माइनस 3 अपॉन 5 लेस देन 0. नेक्स्ट स्टेप, टेकिंग LCM. LCM of 2, 3 and 5. All 3 are prime numbers, so product. 5, 3 is 15, 2 is 30. So LCM is 30. Divide 30 by 2, 15x. अब यहाँ पे माइनस साइन भी प्लीज ध्यान रखना. 30 upon 3, 10. 10 से इंटू करना है और साथ में माइनस से भी करना है. तो 10 into 5, 50 और आगे माइनस आएगा, तो माइनस 50x. फिर इसमें अपन इंटू करेंगे 10 से और साथ में माइनस से भी करेंगे, तो प्लस 20. अब इधर डिवाइड करो, 30 अपॉन 5, 6. 6 का इंटू करना है, 6 7 जा 42x, 6 3 जा 18 लेस देन 0. नाउ सिंप्लीफाई, 15x और 42x, 57, 57 माइनस 50 7x, 20 माइनस 18 2 अपॉन 30 इज लेस देन 0. अब नाउ मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय
30 इस पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाई कर सकते हैं और एक डी सेम रहेगी, तो 7x+2 इधर भी 30 से इंटू कर रहे हो, इधर भी 30 से इंटू कर रहे हैं, तो 0 × 30 0। अब ट्रांसपोज करना है, 2 को तो ट्रांसपोज कर दो तो क्या होगा, -2। डिवाइडिंग बोथ साइड बाय पॉजिटिव नंबर 7x/7x और हियर -2/7, सो एक्स इज लेस देन -2/7 मीन्स एक्स बिलोंग टू -infinity to -2/7। अब नाउ लोकेट ऑन नंबर लाइन -2/7 ओनली लेस देन साइन इज देयर, सो होलो सर्कल एंड लेस देन -2/7 मीन्स डेड पोर्शन मीन्स -infinity to -2/7 और इसको डार्क कर दो, डार्क दिस लाइन, नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व द फॉलोइंग इनइक्विटी एंड शो द ग्राफ ऑफ द सॉल्यूशन ऑन नंबर लाइन, अगेन सेम टाइप ऑफ क्वेश्चंस, सेंड ऑल क्वांटिटी इन लेफ्ट हैंड साइड, -3x/2/4 + 2-x/5 ≥ 0। प्लीज टेक केयर ड्यूरिंग कैलकुलेशन, इधर भेजा माइनस साइन, इधर है तो प्लस साइन। नाउ एलसीएम ऑफ 3, 4 and 5, 60, सो 60/3 20 का इंटू कर दो, 22 = 40x - 20, 4 से डिवाइड करो 15 और साथ में माइनस से भी इंटू करना है, 15 × 3 = 45x और माइनस साइन, 15 × 2 = 30 और बाहर माइनस साइन का इंटू करना तो प्लस, माइनस माइनस प्लस प्लस, 12 × 5 = 60, 12 × 2 = 24 - 12x ≥ 0, 40x - 45x - 5x or -12x, सो -17x - 20 or +30 + 10 or 24 + 34 upon 60 is ≥ 0, मल्टीप्लाई थ्रोड बाय 60 से इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे उधर भी करेंगे, पॉजिटिव नंबर है यानी इनइक्विटी रिमेन्स सेम, -17x + 34 is ≥ 0, -17x = -34। अब दिस टाइम डिवाइडिंग बोथ साइड बाय -17, -17 से डिवाइड कर रहे हैं नेगेटिव नंबर, सो -17x/-17, सो वी गेट x और यहाँ इनइक्विटी चेंज हो जाएगी और -34/-17 + 2, सो एक्स इज लेस देन इक्वल टू 2 मीन्स एक्स बिलोंग टू -∞ to 2, 2 के साथ कौन सा ब्रैकेट आएगा दिस टाइम, इक्वल टू आल्सो, सो बिग ब्रैकेट और विथ -∞ ऑलवेज राइट स्मॉल ब्रैकेट, एंड नाउ ड्रॉ नंबर लाइन 2, दिस टाइम इंक्लूडिंग 2 आल्सो, तो 2 को डार्क करना है और 2 के लेफ्ट वाले पोर्शन को भी डार्क करना है, तो इसको भी डार्क कर दो, इतना डार्क करना है को अलग डिफरेंट दिखाई दे बस, बोथ लाइन ऐसे नहीं दोनों सेम दिखे। नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व द फॉलोइंग इनइक्विटी एंड शो द ग्राफ ऑफ द सॉल्यूशन ऑन नंबर लाइन, 2 < (= 5) इससे एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो फर्स्ट हम क्या करेंगे स्टेप में, इसमें एक चीज़ ध्यान रखना हमेशा, अगर मिडिल में वेरिएबल और आसपास कांस्टेंट हो तो अपन इस वाले मेथड से भी कर सकते हैं, 8 + 4 + 4 करो, कर सकते अपन एवरीवेयर 4+, वाई भी 8 + 4 दिमाग में क्वेश्चन आएगा क्योंकि हमको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो
तो x के साथ जो भी क्वांटिटी है पहले जो एडिशन सब्ट्रैक्शन उसको रिमूव करेंगे और फिर प्रोडक्ट वाली क्वांटिटी को रिमूव करेंगे. 2+4 6 इज लेस देन इक्वल टू 3x इज लेस देन इक्वल टू 9. नेक्स्ट स्टेप डिवाइडिंग थ्रूआउट बाय 3. 3 से डिवाइड करो कितना आएगा, 2 इज लेस देन इक्वल टू x लेस देन इक्वल टू 3. सो आंसर क्या गया आपका, ax बिलोंग टू 2 टू 3 इंक्लूडिंग 2 एंड 3 आल्सो. अब नाउ ड्रॉ ऑन नंबर लाइन 2 3. इस बार 2 और 3 को इंक्लूड करना है, यानी 2 और 3 को डार करेंगे और उनके बीच का जो पोर्शन है उसको भी अपन क्या करेंगे, डार करेंगे. डेट साइड माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी. सो और आंसर इज 2 टू 3. नेक्स्ट प्रॉब्लम, सोल्व द फॉलोइंग इनिक्विटी एंड शो द ग्राफ ऑफ द सॉल्यूशन ऑन नंबर लाइन. दिस टाइम मिडिल के अंदर पहले माइनस है, तो पहले अपन किससे डिवाइड करेंगे, माइनस 3 से. अब नेगेटिव नंबर से डिवाइड करेंगे थ्रू आउट, तो इनिक्विटी चेंज होगी. 6 upon -3 -2 या साइन चेंज होगा. -3 से डिवाइड किया तो 2x -4 और ग्रेटर देन कितना आएगा यहाँ पे, 12 upon -3 -4. नेक्स्ट स्टेप्स 8 4. प्लस 4 करना है अपन को एवरीवेयर, वाई ताकि रिमूव हो जाएगा एक्स. 4 -2 2 2x ग्रेटर देन 0. अब x की वैल्यू निकालनी तो क्या लिखेंगे, डिवाइडिंग थ्रू आउट बाई 2. 2 से डिवाइड करो क्या आएगा, 1 इज ग्रेटर देन इक्वल टू एक्स ग्रेटर देन 0. 0.20. अब इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख देते हैं, हमेशा अपन ऐसे नहीं ऑर्डर में लिखते किसी भी चीज़ को. तो 0 x इज ग्रेटर देन 0 मीन 0 इज लेस देन एक्स. 1 इज ग्रेटर देन इक्वल टू x मीन्स एक्स इज लेस देन इक्वल टू 1. रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया, देयरफॉर x बिलोंग टू 0 टू 1. 1 के साथ बिग ब्रैकेट और 0 के साथ स्मॉल ब्रैकेट. अब इनको नंबर लाइन पे लोकेट करना है. 0 होलो ब्रैकेट आएगा क्योंकि स्मॉल ब्रैकेट है, और 1 के साथ क्या आएगा, डार्क ब्रैकेट डार्क सर्कल क्योंकि बिग ब्रैकेट है, और बीच वाला पोर्शन को डार्क कर देंगे. मीन्स x बिलोंग टू 0 टू 1 एक्सक्लूडिंग 0 एंड इंक्लूडिंग 1. 1 को इंक्लूड करना है और 0 को एक्सक्लूड करना है. नेक्स्ट प्रॉब्लम, सोल्व द फॉलोइंग इनिक्विटी एंड शो द ग्राफ ऑफ द सॉल्यूशन ऑन नंबर लाइन. 3x-4 <= 2> <= this. इस बार x इधर भी है इधर भी है, तो हम x के लिए ऐसे इजीली निकाल सकते हैं. इस टाइप क्वेश्चंस में हम इंडिविजुअल करेंगे. फर्स्ट वी सोल्व फर्स्ट पार्ट एंड देन सेकेंड पार्ट. 3x-4 <= इसको अलग से सोल्व करेंगे, और 2 is less than equal to 4 plus 3x upon 5 को अलग से सॉल्व करके कंबाइन करेंगे. नाउ सिंप्लीफाई, 3x is less than equal to 4 को उधर ले जाएंगे, 2 plus 4 6 डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 3. सो x इज लेस देन इक्वल टू 2. ये इक्वेशन नंबर 1. अब नाउ सिंप्लीफाई दिस, मल्टीप्लाई थ्रू आउट बाय 5. 5 2 जा 10, 5 4 जा 20 और प्लस 3x. अब 20 को आप इधर ले जाओ तो क्या आएगा, -10 is less than equal to 3x डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 3. सो -10 by 3 less than equal to x गिव इक्वेशन नंबर 2. अब नाउ कंबाइंड दीज टू रिजल्ट्स, तो देयरफॉर फ्रॉम इक्वेशंस 1 and 2 दिस क्वांटिटी मीन्स -10 by 3 इज लेस देन इक्वल टू x एंड x इज लेस देन इक्वल टू 2. देयरफॉर x बिलोंग टू -10 by 3 to 2 बिग ब्रैकेट. अब नंबर लाइन पे कैसे दिखाएंगे इसको,
माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी टू एंड माइनस टेन बाय थ्री एक्स बिलोंग टू दिस बिग ब्रैकेट्स इंक्लूडिंग माइनस टेन बाय थ्री एंड टू एंड पोर्शन बिटवीन माइनस टेन बाय थ्री एंड टू इसके बीच का पोर्शन भी लेना है तो इसको डार्क कर दो इतना डार्क करना है वो डिफरेंट लगे बस ऐसा नहीं सेम लाइन दिखाई दे इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल डू मोर क्वेश्चंस थैंक यू हैव अ नाइस डे